तो दोस्तों आज हमारे पास में एक 32 इंच का स्मार्ट एलईडी टीवी आया है रिपेयर होने के लिए। इसमें जो समस्या है वो समस्या हम आपको दिखाते हैं। इसमें ऑडियो नहीं आ रही है, वीडियो अच्छी तरीके से आ रहा है लेकिन ऑडियो नहीं आ रही है। तो इसके पीछे लगे हुए स्पीकर हम सब बैक कवर खोल लेते हैं। हमने खोल लिया है बैक कवर। अब हम आपको दिखाते हैं इसमें एक्चुअली प्रॉब्लम क्या है। तो देखिए स्पीकर बिल्कुल फट चुके हैं, 2 स्पीकर लगे हुए थे इसके अंदर, ये दोनों ही फट चुके हैं। हम इसमें लगाने वाले हैं ये 2 स्पीकर नए वाले जो हमारे पास में मौजूद है। इनको खोलने के लिए हमारे को एक केमिकल लगाना होगा, थिनर। इससे क्या होता है, इसका जो बोनफिक्स लगा हुआ था चिपकाने का वो अच्छी तरीके से उतर जाएगा और खोलने में बड़ी आसानी होगी। तो हमने ये दोनों ही स्पीकर लिए, इसके जैसे सेम स्पीकर लिए है ताकि अच्छे से फिटिंग हो जाए। दोस्तों 10-10 वाट के हमने स्पीकर लिए इसमें, और 6 ओम्स का ये स्पीकर है, 10 वाट का है। अब हम खोल लेते हैं इसे। ये देखिए बिल्कुल फट चुका है ये। दोस्तों ऐसे ही नॉलेजफुल वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। ऐसे इलेक्ट्रॉनिक वीडियो मेरे चैनल पे लाता रहता हूँ। दोस्तों ये एलईडी 2-3 साल ही पुरानी है और ये स्पीकर ख़राब हो चुके हैं इसके। तो इन तारों को हटा के निकाल लेना है। ये देखिए बिल्कुल फट चुका है, इसकी रिंग हटा लेनी है ताकि वो आप लगा सके। बिल्कुल शॉर्ट तरीका ही दिखाता हूँ आपको इस वीडियो में, बिल्कुल शॉर्ट तरीका ही दिखा रहा हूँ आपको मैं। ये देखिए इसे भी इस तरीके से हटा लेना है। ये जो हमने केमिकल लगाया था, इस केमिकल से क्या होता है, ये गल चुका है। अब निकल जाएगा आराम से, पिघल जाती है। इसका जो बोन फिक्स लगा हुआ था चिपकाने का, ये आसानी से पिघल जाता है और खोलने में बड़ी आसानी होती है इस तरीके से। ये देखिए दोनों हमने निकाल लिए हैं। अब इनकी जगह हम नए फिटिंग करने वाले हैं स्पीकर। जो हम दोनों ही लिए थे स्पीकर, वो दोनों ही इसमें फिटिंग करने वाले हैं। तो हमने यहाँ रख दिया इसे। अब हम करेंगे इसके तार की सोल्डिंग। तो दोनों ही तार को हम करेंगे सोल्डिंग। प्लस से प्लस लगाना है, माइनस पे माइनस लगाना है। इस पर लिखा हुआ है, इसी तरीके से लिखाना है। बिल्कुल फट चुका है ये, बिल्कुल ख़राब हो चुका है। अगर थोड़ा सा भी सही होता है तो उसको हम ठीक कर लेते हैं, लेकिन बिल्कुल ख़राब हो चुका है ये। ये भी इस तरीके से फटा हुआ है, दोनों एक ही तरीके से फटे हुए हैं, बिल्कुल ही ख़त्म हो चुके हैं दोनों स्पीकर। तो यहाँ सोल्डिंग कर लेते हैं अच्छे तरीके से। दोस्तों मैं वीडियो में बिल्कुल शॉर्ट तरीका ही दिखाता हूँ, बिल्कुल आसान तरीका दिखाता हूँ। और मेरे बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक वीडियो हैं मेरे चैनल पे, जाके आप देख सकते हो। ये देखिए दोस्तों, अब आयरन की मदद से सोल्डिंग कर लेना है। सोल्डिंग करना बड़ा आसान है। अगर नए टेक्नीशियन है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, धीरे धीरे सीख जाओगे। इस तरीके से करना है सोल्डिंग। प्लस के प्लस लगाना है दोस्तों, ताकि आवाज़ इसका जो म्यूजिक है वो काफ़ी अच्छा है। तो हमने दोनों की ही लगा दिए हैं। अब इस तरीके से इसमें डाल के फिटिंग कर लेना है। और चिपकाना दोस्तों अच्छा तरीके से चिपकाना है ताकि ये निकले नहीं। बेस भी बढ़िया आएगा इसमें, अच्छा आएगा बेस। और इसे भी इसी तरीके से फिटिंग करना है, जिसे ने इस तरीके से फिटिंग किया है ना, इसी तरीके से फिटिंग करना है। बोन पिक्स लगा देना है ताकि ये निकले नहीं, और इसका बेस काफ़ी अच्छा आएगा। अगर बोन पिक्स लगा दोगे तो हवा नहीं निकलेगी इसमें से, और बेस अच्छा आएगा इसमें। चारों तरफ लगा लेना है। इसकी जो रिंग थी वो रिंग भी हम लगाने वाले हैं वापस इसमें। अब लगा लेते हैं दोस्तों दूसरी वाली रिंग। ये एक तो हमने लगा दी है, दूसरी वाले लगाते हैं इसमें दूसरी वाली रिंग, और अच्छे तरीके से चिपका लेना है। रिंग इसी वजह से लगाना पड़ा थोड़ा, ताकि ये थोड़ा दूर रहे और इस पर आवाज़ सही आए। इस वजह से ये रिंग लगी हुई है, और निकले भी नहीं, फिटिंग आसानी से हो जाए, अच्छी तरीके से फिटिंग हो जाए। तो इस तरीके से फिटिंग करना है दोस्तों। बॉक्स के अंदर पीछे की साइड में वो यहाँ बोन पिक की मदद से इसको भी चिपकाना होगा ताकि ये निकलेगा नहीं बाद में। तो दोनों इस तरीके से लगा दिए, जैसे पहले लगे हुए थे उसी तरीके से हमने लगाना है। इस तरीके से लगा दिया है। ये देखिए 10 वाट का लगा हुआ है, 6 ओम्स का इसमें स्पीकर। और कवर को लगा लेना है। कवर लगाने में क्या है यार, बिल्कुल आसान है। पीछे की साइड से कवर लगा लेना है। तो ये हमने लगा दिया है। अब हम आपको इसे ऑन करके चला के दिखा देते हैं। पहले हम इसे फिटिंग कर लेंगे, फिटिंग करने के बाद में आपको चला के दिखा देते हैं। यहाँ चारों तरफ बोन पिक्स लगा देनी है ताकि ये क्या फ्रेशर से निकले नहीं तो डिस्प्ले के ऊपर
ये थोड़ा फोर्स करेगा, ये डिस्प्ले ख़राब हो सकती है, इस वजह से इसे चिपकाना अच्छी तरीके से। तो ये कंप्लीट हो चुका है, हमने ऑन कर दिया है। और इन भाई साहब की है LED टीवी, ये देखिए हमारे सामने बैठा है, इन भाई साहब की LED टीवी है जो कि ठीक कराने आए हैं। तो ये ऑन हो चुकी है, स्मार्ट टीवी लिखा हुआ आ गया इसमें। अब हम इसमें AV लगा के, AV टीवी करके चला के दिखा देते हैं, बड़ी बड़ी लीड लगा के। ओके हो चुका है, बिल्कुल सेट। ये देखिए इसकी आवाज़ आप सुन सकते हो, किस तरह की इसमें आवाज़ आ रही है। एक काम करो, अब फटाफट जलने का बैकअप कर लो। ओके।